Assalamualaikum dear students, welcome to the platform of Nanak Academy. I am your host मोहम्मद जुल्करनैन। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम फर्स्ट ईयर बायोलॉजी जो हमारी न्यू बुक है इसके चैप्टर नंबर 11 ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। स्टूडेंट्स, हम इसका फोर्थ लेक्चर स्टार्ट करेंगे जिसके अंदर हम स्ट्रक्चर एंड फंक्शनिंग ऑफ हार्ट जो है इसके फोर्थ पार्ट को स्टडी करेंगे। बच्चों, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर के अंदर जो है वो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के हवाले से बताया था कि हमारी बॉडी के अंदर जो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम है ये दो तरह का है। एक को हम नाम देते हैं ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम और एक को हम नाम देते हैं लिम्फेटिक सिस्टम का। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम बच्चों, फिर उसके आगे से दो टाइप्स थे, ओपन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, क्लोज ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। मैंने आपको दोनों का कंपैरिजन जो है वो फर्स्ट लेक्चर के अंदर समझा दिया था। उसके बाद बच्चों, क्लोज ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के हमने तीन कंपोनेंट्स को स्टडी किया था। क्लोज ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के तीन कंपोनेंट्स होते हैं, ब्लड, हार्ट और ब्लड वेसल्स। बच्चों, ब्लड को जो है वो हम फर्स्ट लेक्चर के अंदर कंप्लीटली जो है वो कवर कर चुके थे। उसके बाद बच्चों, फर्स्ट लेक्चर के अंदर ही हमने स्ट्रक्चर एंड फंक्शनिंग ऑफ हार्ट के नाम से एक मेजर टॉपिक को स्टार्ट किया था। और बच्चों, इसके आगे से कई सारे सब टॉपिक्स हैं जिनको हमने पिछले लेक्चर के अंदर कवर किया और कुछ को जो है वो हम अगले लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे। बच्चों, आज का जो हमारा सब टॉपिक है वो है कार्डियक साइकिल, जिसे हम हार्ट बीट भी कहते हैं। तो स्टूडेंट्स आए, अब हम जो है वो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। बच्चों, आपने लेक्चर को शुरू करने से पहले आपको दो चीजें पता होनी चाहिए, एक हार्ट का स्ट्रक्चर और एक सर्कुलेशन किस तरह से होती है ब्लड की हार्ट के अंदर। तो बच्चों, ये दो टॉपिक्स हैं, स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट वाला जिसके अंदर चैम्बर्स और वाल्व्स ऑफ द हार्ट आ जाते हैं। उसके बाद बच्चों, जो सर्कुलेशन है ब्लड की, आपने इन दोनों को जो है वो अच्छी तरह से रीड कर लेना है ताकि आपका इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट और बहुत ही अच्छी ग्रिप हो। जब आपको वो दोनों अच्छी तरह से समझ आ जाएंगे तो आपको ये वाला लेक्चर जो है ये भी बहुत आराम से समझ आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स, मैंने आपको जैसे कि बताया कि आज के इस लेक्चर के अंदर जो है वो हमने कार्डियक साइकिल, जिसे हम हार्ट बीट कहते हैं, इसको हमने स्टार्ट करना है। बच्चों, सबसे पहले मैं आपको साइकिल का कॉन्सेप्ट देता हूँ। साइकिल क्या होता है? बच्चों, साइकिल जो है बायोलॉजी के अंदर आपने ज़हन में रखना, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि खास वक्त के बाद अपने आप को रिपीट करे, इसे हम जो है वो साइकिल कहते हैं। बच्चों, आपने क्रेब्स साइकिल पढ़ा होगा, आपने कैल्विन साइकिल पढ़ा होगा, आपने सेल साइकिल पढ़ा होगा, आपने नाइट्रोजन साइकिल पढ़ा होगा, ठीक है। इसी तरह से बच्चों, यहाँ पर भी एक साइकिल है जिसको हम कार्डियक साइकिल का नाम देते हैं। अब बच्चों, इससे मुराद क्या है, आए हम इसको जो है वो बेसिक से समझते हैं। बच्चों, हार्ट बीट का मतलब होता है दिल की धड़कन। अब बच्चों, जब दिल एक मर्तबा धड़कता है तो इससे मुराद ये है कि दिल जो है वो बॉडी से ब्लड लेता है। उसके बाद बच्चों आर्टरिया के अंदर आता है ब्लड, आर्टरिया से वेंट्रिकल्स के अंदर जाता है, फिर वेंट्रिकल से बच्चों जो ब्लड है वो हार्ट से बाहर निकल जाता है। बच्चों, अब ये वाला जो प्रोसेस है ना, इसको हम कहते हैं वन हार्ट बीट। अब बच्चों, जो एक दिल की धड़कना है ये ऐसा नहीं है कि फौरन से एक ही स्टेप के अंदर हो जाता है। बच्चों, ये तीन स्टेप्स के अंदर होता है, ये तीन मराहिल के अंदर होता है। और इसको जो कुल वक्त लगता है एक दिल की धड़कन को वो है 0.8 सेकेंड। तो आपने एमसीक्यू के तौर पर इसको याद रखना है, ठीक है। अब बच्चों, एक दिल की जो धड़कन है वो तीन मराहिल के अंदर जो है वो मुकम्मल होती है। अब बच्चों, वो कौन से तीन मराहिल हैं, आए हम जो है उसको देखते हैं। बच्चों, जो फेजेस है कार्डियक साइकिल के वो तीन हैं। एक को हम कहते हैं कार्डियक डायस्टोली। बच्चों, जहन में रखें, जो ज्यादातर ये लफ्ज प्रोनाउंस होता है वो डायास्टोल की फॉर्म में होता है, जबकि वो प्रोनाउंसिएशन गलत है। इसकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो है डायास्टोली, कार्डियक डायस्टोली। उसके बाद बच्चों, जो सेकंड फेज है वो है आर्ट्रियल सिस्टोली और जो थर्ड फेज है वो है वेंट्रिकुलर सिस्टोली। बच्चों, डायस्टोली का मतलब होता है रिलैक्सेशन, सिस्टोली का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन। कार्डियक डायस्टोली बच्चों ये वो मरहला है जिसके अंदर दिल के जो चारों चैम्बर्स हैं, दोनों आर्टरिया और दोनों वेंट्रिकल्स बच्चों रिलैक्स करते हैं और वो ब्लड से फिल होते हैं। बच्चों, आर्टरियल सिस्टोली के अंदर क्या होता है, आर्टरिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब जाहिर सी बात है बच्चों, जब आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, जब राइट आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उसने ब्लड को आगे किसके अंदर डाल देना है, राइट वेंट्रिकल के अंदर। जब लेफ्ट आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उसने ब्लड को किसके अंदर डाल देना है, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर डाल देना है, ठीक है। तो जो बच्चों आर्टरियल सिस्टोली होती है तो इसके नतीजा में वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड की फिलिंग होती है। उसके बाद बच्चों, वेंट्रिकुलर सिस्टोली जो है ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स है। जब राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा बच्चों तो वो ब्लड को पल्मोनरी ट्रंक के जरिए पल्मोनरी आर्टरीज में भेजेगा और फिर जो है वो ब्लड लंग्स तक चला जाएगा। जबकि बच्चों, जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड को जो है वो एओर्टा के अंदर भेज दिया जाएगा और फिर एओर्टा से वही ब्लड जो है वो हमारी सारी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट
होगा। तो बच्चों अब ये वाले तीन जो मराहिल हैं ना, ये मिलकर कार्डियक साइकिल बनाते हैं। अब बच्चों ये जो तीन मराहिल हैं, ये 0.8 सेकंड्स के बाद दोबारा से रिपीट होते हैं, फिर 0.8 सेकंड के बाद दोबारा से रिपीट होते हैं। तो बच्चों अब ये तीन फेजेस ऐसे हैं जो कि 0.8 सेकंड्स के बाद बार बार रिपीट हो रहे हैं। और मैंने आपको बताया कि एक ऐसी चीज जो कि एक मखसूस वक्त के बाद अपने आप को रिपीट करे, उसको हम साइकिल कहते हैं। और चूंकि बच्चों ये जो साइकिल है ये दिल के अंदर हो रही है, दिल के लिए हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कार्डियक, तो इस साइकिल को हम नाम दे देते हैं कार्डियक साइकिल। और ये जो कार्डियक साइकिल है बच्चों, ये कब होती है? जब एक हार्ट बीट जो है वो मुकम्मल होता है। एक हार्ट बीट मुकम्मल होना बच्चों मतलब एक मर्तबा जो ये साइकिल है ये कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपको जो है वो इनके फिजिक्स की जो है वो बेहतर अंदाज से जो है वो समझ आ गई होगी। बच्चों यहाँ पे जो है वो कार्डियक साइकिल की डेफिनेशन है। इसकी डेफिनेशन को समझने से पहले बच्चों मैं आप लोगों को जो है वो एक छोटी सी वीडियो दिखा देता हूँ और वहां से चीज़ों को समझा देता हूँ, ताकि आप लोगों को जो है वो इसकी बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग जो है वो हो जाए। तो स्टूडेंट्स आए, अब हम जो है वो वीडियो के जरिए कार्डियक साइकिल, जिसे हम हार्ट बीट भी कहते हैं, इसको हम जो है वो तफसील से देखते हैं। बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर जो है वो पंपिंग हार्ट शो हो रहा है। बच्चों अब एक हार्ट बीट के दौरान जो जो चेंजेस आती हैं, हमने उनको जो है वो स्टडी करना है। अब बच्चों ये जो चेंजेस हैं ये असल में यही कार्डियक साइकिल बनाती हैं। अब इन्हीं चेंजेस का जब हम मुताला करेंगे तो हमें कार्डियक साइकिल की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। बच्चों एक हार्ट बीट के लिए जो कुल वक्त दरकार होता है वो है 0.8 सेकेंड्स। ठीक है, 0.8 सेकेंड्स में दिल जो है वो अपनी एक धड़कन को मुकम्मल कर लेता है। बच्चों एक धड़कन से क्या मुराद है? एक धड़कन से मुराद ये है कि राइट आर्ट्रियम के अंदर जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, लेफ्ट आर्ट्रियम के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया। बच्चों यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है राइट वेंट्रिकल के अंदर चला गया, यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर चला गया। फिर बच्चों राइट वेंट्रिकल से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पल्मोनरी ट्रंक के जरिए आगे पल्मोनरी आर्टरीज में और फिर लंग्स तक गया। और बच्चों यहाँ से लेफ्ट वेंट्रिकल से बच्चों जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एओर्टा के जरिए सारी बॉडी के अंदर चला गया। अब बच्चों ये जो मैंने आपको चीजें बताई हैं, ये सारी चीजें मिलकर एक हार्ट बीट बनाती हैं। ठीक है, तो बच्चों अब जब एक हार्ट बीट मुकम्मल हो जाती है तो फिर हार्ट क्या करता है? इन्हीं तमाम चीजों को दोबारा से रिपीट करता है। ठीक है, फिर यही चीजें दोबारा रिपीट होती हैं तो फिर दिल जो है वो अपनी दूसरी धड़कन को मुकम्मल करेगा। फिर यही चीजें दोबारा रिपीट होंगी तो फिर दिल जो है वो अपनी अगली धड़कन को मुकम्मल करेगा। तो बच्चों एक हार्ट बीट के दौरान जो चेंजेस आती हैं इनको हम कार्डियक साइकिल के अंदर जो है वो स्टडी करते हैं। अब बच्चों वो कौन कौन सी चेंजेस आती हैं, उन चेंजेस को हम तीन फेजेस के अंदर जो है वो डिवाइड करते हैं। ठीक है, जो वो कौन कौन से तीन फेजेस हैं, उन फेजेस को हम नाम देते हैं कार्डियक डायस्टोली, एक को हम नाम देते हैं आर्ट्रियल सिस्टोली, एक को हम नाम देते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोली। अब बच्चों जहन में रखें कि कुछ लोग जो है उसको डायस्टोल पढ़ते हैं और सिस्टोल पढ़ते हैं, लेकिन जो इसकी असल प्रोनाउंसिएशन है वो डायस्टोली है और जो सिस्टोल की असल प्रोनाउंसिएशन है वो सिस्टोली है। तो आपने जो है वो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के साथ इसको रीड करना है। ठीक है, अब जो देखें मैं इसको जो है वो आगे आप लोगों को दिखाता हूँ कि आखिर जो है वो इन फेजेस के दौरान क्या क्या होता है। हम इस हार्ट बीट को उन फेजेस में जब तकसीम करते हैं तो हर फेज के अंदर क्या क्या होता है। तो बच्चों अब यहाँ पे जो है वो हार्ट बीट का फर्स्ट फेज स्टार्ट हो जाता है, जिसमें बच्चों क्या होता है कि जो आपको नजर आ रहा है राइट आर्ट्रियम, बच्चों इसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है सुपीरियर वेना कैवा और इंफीरियर वेना कैवा से। बच्चों ये जो आपको लेफ्ट आर्ट्रियम नजर आ रहा है इसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है पल्मोनरी वेन से। ठीक है, अब बच्चों दोनों आर्ट्रिया जो हैं ये रिलैक्स करते हैं। क्या करते हैं बच्चों? रिलैक्स करते हैं। और बच्चों एट अ सेम टाइम दोनों वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स करते हैं। ठीक है, बच्चों ये जो फेज है ना जिसके अंदर दिल के चारों खाने ही रिलैक्स करते हैं, इस मरहले को हम नाम देते हैं कार्डियक डायस्टोली का नाम देते हैं। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को ज़हन में रखना है। अब बच्चों जाहिर सी बात है जब ये वाला आर्ट्रियम जो है रिलैक्स करेगा तो इसके अंदर वेना कैवा से ब्लड आ जाएगा। जब ये वाला आर्ट्रियम बच्चों रिलैक्स करेगा तो इसके अंदर पल्मोनरी वेन से ब्लड आ जाएगा। तो बच्चों एट अ सेम टाइम दोनों वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स करते हैं, जिसके नतीजे में होता क्या है बच्चों? यहां से जो कुछ ब्लड है वो वेंट्रिकल्स के अंदर चला जाता है और यहां से कुछ ब्लड जो है वो इस वेंट्रिकल के अंदर दाखिल हो जाता है। तो बच्चों अब यहाँ पे होता क्या है? कार्डियक डायस्टोली के दौरान आर्ट्रिया और वेंट्रिकल जो है बच्चों इनके अंदर जो है वो ब्लड आ जाता है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया और यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया। अब बच्चों यहाँ पे ये जो वॉल्व्स हैं यहाँ पे आप देखें राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल के दरमियान ट्राइकस्पिड वॉल्व है, लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान बाइकस्पिड वॉल्व है। बच्चों अब जब इसके अंदर आ गया तो एट द सेम टाइम ये वॉल्व्स ओपन होती हैं क्योंकि वेंट्रिकल्स ने रिलैक्स करने हैं। जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करते हैं ये वॉल्व्स ओपन हुई और यहाँ से ब्लड जो है राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर चला गया और लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर चला गया। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लड जो है वो यहाँ से यहाँ पे फ्लो
कर रहा है। तो बच्चों यहाँ पे जो दिल का पहला मरहला है जिसमें दोनों आर्टरिया और वेंट्रिकल्स जो हैं वो रिलैक्स करते हैं, जिसको हम कार्डियक डायस्टोली का नाम देते हैं, ये मुकम्मल हो जाता है। बच्चों फिर इससे जो अगला मरहला है उसको हम नाम देते हैं आर्ट्रियल सिस्टोली। आर्ट्रियल सिस्टोली से मुराद ये है कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ आर्ट्रिया। अब बच्चों दोनों आर्टरिया जो है वो क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। अब बच्चों ये कॉन्ट्रैक्ट कब करते हैं, इस पॉइंट के ऊपर बच्चों एक नोड होती है जिसको हम कहते हैं एस ए नोड। क्या कहते हैं बच्चों, एस ए नोड, साइनो आर्ट्रियल नोड। इसकी जो तफसील है बच्चों वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे, लेकिन आपने ज़हन में रखना है कि साइनो आर्ट्रियल नोड से बच्चों एक करंट की शक्ल में पैगाम जाता है दोनों आर्ट्रिया को, ठीक है, लेफ्ट आर्ट्रियम को भी और राइट आर्ट्रियम को भी, और जिसके नतीजे में बच्चों क्या होते हैं, ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब बच्चों जैसे ही ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो बच्चों यहाँ पे देखें, राइट आर्ट्रियम जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड डाल देगा राइट वेंट्रिकल के अंदर। जब लेफ्ट आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड डाल देगा लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, ठीक है। ज़हन में रखना है बच्चों आपने कि वेंट्रिकल के अंदर ब्लड जो है वो इससे पिछला जो मरहला था जिसको हमने कार्डियक डायस्टोली का नाम दिया था बच्चों, उसके अंदर भी वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड आया था, ठीक है। लेकिन बच्चों जब यहाँ पे आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और वेंट्रिकल्स के अंदर मजीद ब्लड भेजेंगे तो वेंट्रिकल्स के अंदर बच्चों जो ब्लड का प्रेशर है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा और वेंट्रिकल्स जो है वो ब्लड से भर जाएंगे। फिर बच्चों करेंगे क्या, वेंट्रिकल्स जब ब्लड से भर जाएंगे, ठीक है, तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जब बच्चों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे बच्चों जो आपको वॉल नजर आएगी, यहाँ पे दिस इज द ट्राइकस्पिड वाल्व और ये बाइकस्पिड वाल्व बच्चों ये दोनों बंद हो जाएंगी ताकि यहां से खून जो है वो दोबारा आर्टरिया के अंदर ना चला जाए। और बच्चों यहां से ये जो सेमिल्यूनर वाल्व्स हैं, ठीक है, जो कि एओर्टा की बेस पर मौजूद है और पल्मोनरी ट्रंक की बेस पर मौजूद है, ये ओपन होंगी। और बच्चों ये जो आपको नजर आ रहा है राइट वेंट्रिकल, यहां से बच्चों जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये पल्मोनरी ट्रंक के अंदर चला जाएगा और जब बच्चों लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो यहां से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एओर्टा के अंदर चला जाएगा। तो बच्चों जो तीसरा मरहला है, ठीक है, कार्डियक साइकिल का या हार्ट बीट का, उसको हम कहते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोली, जिसका मतलब क्या है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स, दोनों वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्ट करना, ठीक है। तो बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से ऐसे नोट से पैगाम गया बच्चों आगे, ठीक है। यहाँ पे देखें, यहाँ से जो ब्लड है बच्चों वो प्रेशर के साथ कहां पर आ गया, दोनों वेंट्रिकल्स के अंदर आ गया, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको देख सकते हैं बच्चों, आगे देखें यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों कि जो ब्लड है वो किस तरह से यहाँ पे जो है वो मूव किया। इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे देखें ब्लड बच्चों मूव किया बच्चों, इसके बाद आपको जो नजर आया ना ये जो करंट की शक्ल में, यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों, ये जो आपको करंट नजर आया, ठीक है, ये असल में बच्चों यहाँ से एस ए नोड से करंट आता है बच्चों इस पॉइंट के ऊपर। इस पॉइंट के ऊपर एक और नोड होता है, इसको हम एवी नोड का नाम देते हैं। इसकी जो डिटेल है वो भी हम आगे पढ़ेंगे बच्चों। फिर एवी नोड से पैगाम जो है ना वो आगे जो है वो दोनों वेंट्रिकल्स के पास पहुंचता है और जब दोनों वेंट्रिकल्स के पास पैगाम पहुंचता है तो दोनों वेंट्रिकल्स भी कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं। जब बच्चों दोनों वेंट्रिकल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो फिर क्या होगा, ये वाला वेंट्रिकल जो है अपने ब्लड को आगे पल्मोनरी ट्रंक के अंदर भेज देगा और ये वाला वेंट्रिकल जो है वो एओर्टा के अंदर भेज देगा, ठीक है। यहाँ पे देखें सेमिल्यूनर वाल्व्स ओपन हुई और ब्लड जो है वो आगे की तरफ फ्लो कर गया और एट द सेम टाइम बच्चों यहाँ पे जो ये वाल्व्स ये क्लोज हो गई, ठीक है। तो स्टूडेंट्स होपफुली आपको जो है वो कार्डियक साइकिल की बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग जो है वो हो गई होगी। कार्डियक साइकिल के 3 फेजेस हैं, कार्डियक डायस्टोली, उसके बाद आर्ट्रियल सिस्टोली और वेंट्रिकुलर सिस्टोली। तो स्टूडेंट्स आए अब हम जो है वो उसके डिटेल को बुक की थ्योरी से स्टडी करते हैं। तो स्टूडेंट्स होपफुली आपको वीडियो से जो है वो इसकी बुनियादी सी अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। अब बच्चों आए अब हम बुक से जो है वो उसकी डेफिनेशन को रीड करते हैं। बच्चों अगर आपसे वो शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर पूछ लेकर डिफाइन कार्डियक साइकिल, तो आपने इसकी डेफिनेशन और साथ नोट की हेडिंग देके ये 2 पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। यहाँ पे देखें बच्चों आपके बुक में वो लिखता है हार्ट वर्क्स इन कंटिन्यूअस साइकिल्स। बच्चों दिल है वो मुसलसल साइकिल्स के अंदर काम करता है। साइकिल का मतलब मैंने आपको समझा दिया। और अब बच्चों ये साइकिल्स के अंदर कैसे काम करते हैं, 3 फेजेस मैंने आपको बताए, वो तीनों फेजेस जो हैं वो 0.8 सेकंड्स के बाद रिपीट होते हैं और इस तरह से जो दिल है वो मुसलसल काम करता रहता है। इट्स चैम्बर्स रिलैक्स, बच्चों जो दिल के खाने हैं वो रिलैक्स करते हैं एंड आर पैसिवली फिल्ड विद ब्लड। बच्चों पैसिवली से क्या मुराद है, पैसिवली से मुराद ये है कि प्रेशर डिफरेंस की वजह से। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि दिल जो है वो खून के ऊपर जो है वो कोई प्रेशर लगा रहा है कि जो ब्लड को जो है वो खींच रहा है ताकि दिल के अंदर जो है वो ब्लड आए, बच्चों ऐसा नहीं है। प्रेशर डिफरेंस की वजह से जो ब्लड है वो हार्ट के अंदर जो है वो मूव करता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखें ना तो बच्चों जब ये आर्टरिया जो है ये रिलैक्स करते हैं, आपको पता है जो प्रेशर है बच्चों, ठीक है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के, ठीक है, आपको पता है ना, प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स ओवर एरिया, इसका ये फार्मूला होता है। अब बच्चों होता ये है कि जब ये वाला आर्टरिया बच्चों क्या करेगा, रिलैक्स करेगा, तो जाहिर सी बात है बच्चों इसके अंदर जो एरिया है वो ज्यादा हो जाएगा और यहाँ पर बच्चों जो प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो बच्चों अब इस ये जो आपको नजर आ रहा है राइट आर्टरियम, इसके अंदर बच्चों जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा और
इन वेन्स के अंदर बच्चों इसकी निस्बत प्रेशर ज्यादा होगा, तो वहां से बच्चों प्रेशर डिफरेंस की वजह से ये जो सुपीरियर वेना कैवा है और इंफीरियर वेना कैवा है बच्चों, यहां से जो ब्लड है वो खुद ब खुद इसके अंदर आ जाएगा। इसी तरह बच्चों जब लेफ्ट आर्टरियम जो है वो रिलैक्स करेगा तो यहां पर बच्चों ब्लड का प्रेशर कम होगा, और पल्मोनरी वेन्स में बच्चों ब्लड का प्रेशर ज्यादा होगा, तो वहां से बच्चों जो ब्लड है वो खुद ब खुद कहां पर आ जाएगा, लेफ्ट आर्ट्रियम के अंदर जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो आपने इस चीज को जहन में रखना है। अब बच्चों एट अ सेम टाइम जब दोनों आर्टरिया रिलैक्स करते हैं तो उसी वक्त दोनों वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स करते हैं। बच्चों जब ये वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो ये बच्चों यहां पर जो प्रेशर है वो क्या होगा, कम होगा। जब यहाँ पे प्रेशर कम होगा तो आर्टरिया के अंदर जाहिर सी बात है बाहर से ब्लड आया तो यहाँ पे प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, तो यहां से बच्चों जो ब्लड है वो मूव करके इस राइट वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। इसी तरह बच्चों जब लेफ्ट वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो यहाँ पर प्रेशर कम हो जाएगा, और ऊपर से बच्चों ये जो आपको नजर आ रहा है लेफ्ट आर्टरियम बच्चों, इससे जो है वो ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो बच्चों आपको समझ आ गई है ना कि किस तरह से दिल के खाने जो है वो पैसिवली ब्लड से फिल होते हैं। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से याद रखना है। बच्चों देन फिर क्या होता है, इट्स चैम्बर्स कॉन्ट्रैक्ट, उसके जो चैम्बर्स हैं वो सिकुड़ते हैं एंड प्रोपेल और धकेल देते हैं द ब्लड खून को थ्रू आउट द बॉडी, सारे जिस्म तक। जब बच्चों जब एक मरतबा जो है वो दोनों आर्टरिया और वेंट्रिकल्स बच्चों जब खून से भर जाते हैं तो आर्टरिया जाहिर सी बात है अपने ब्लड को वेंट्रिकल्स के अंदर डाल देते हैं, फिर जब वेंट्रिकल्स सुकड़ते हैं बच्चों तो ये ब्लड को प्रोपेल कर देते हैं। ठीक है, सारी बॉडी में ये वाला बच्चों जो वेंट्रिकल है ये ब्लड को लंग्स तक भेजता है, और ये वाला जो वेंट्रिकल है बच्चों ये ब्लड को लंग्स के अलावा बाकी बॉडी के तमाम पार्ट्स तक भेज देता है। ठीक है बच्चों आगे देखें, आगे लिखता है इट्स अल्टरनेटिंग रिलैक्सेशंस एंड कॉन्ट्रैक्शंस। बच्चों दिल के अंदर जो है ये जो अल्टरनेटिंग का मतलब होता है मुतबादिल, मतलब एक मरतबा जो है वो रिलैक्स हुआ, एक मरतबा फिर कॉन्ट्रैक्ट हुआ, फिर रिलैक्स हुआ, फिर कॉन्ट्रैक्ट हुआ। तो ये जो बार बार दिल के खानों का रिलैक्स होना और कॉन्ट्रैक्ट होना है, इन्हें मजमूई तौर पर हम कार्डियक साइकिल कहते हैं, और एक कार्डियक साइकिल को बच्चों हम 1 हार्ट बीट का नाम भी देते हैं। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से समझना है। बच्चों वीडियो से जो है मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इसकी और भी अच्छी अंडरस्टैंडिंग जो है वो हो गई होगी। यहाँ पे बच्चों आप देखें, इन वंस लाइफ एक शख्स की जिंदगी के अंदर जो हार्ट बीट्स अबाउट 2.5 बिलियन टाइम्स, बच्चों तकरीबन जो है वो 2.5 अरब मरतबा दिल जो है वो धड़कता है विदाउट स्टॉपिंग, रुके बगैर। तो ये एक एमसीक्यू है, आप लोगों से पूछा जा सकता है। उसके बाद बच्चों 1 हार्ट बीट और कार्डियक साइकिल टेक्स अबाउट 0.8 सेकेंड्स, तो आपने इसको लाजमी लिखना है कि एक हार्ट बीट या कार्डियक साइकिल को कितना टाइम लगता है, 0.8 सेकेंड्स लगते हैं। ठीक है, उसके बाद बच्चों फेजेस में आपको बता चुका हूं। ठीक है, फेजेस मैं आपको यहाँ पे दोबारा बता देता हूं कि कार्डियक साइकिल के जो है वो 3 फेजेस होते हैं, कार्डियक डायस्टोली, आर्टेरियल सिस्टोली एंड वेंट्रिकुलर सिस्टोली। कार्डियक डायस्टोली के अंदर बच्चों क्या होता है, जो दिल के चारों चैम्बर्स हैं वो रिलैक्स करते हैं और वो ब्लड से फिल होते हैं। आर्टेरियल सिस्टोली के अंदर बच्चों क्या होता है, आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जब वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स के अंदर चला जाता है। वेंट्रिकुलर सिस्टोली से बच्चों क्या मुराद है, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जब बच्चों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ब्लड जो है वो एओर्टा के अंदर चला जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन के नतीजा में, और राइट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड जो है वो पल्मोनरी आर्टरी के अंदर चला जाता है। ठीक है, अब बच्चों आए, अब हम जो है वो इसकी डिटेल जो है उसको देखते हैं। बच्चों ये वाली जो स्लाइड है आपकी बुक में एज इट इज तो नहीं लिखी हुई, लेकिन मैंने आप लोगों के लिए जो है वो इसको डिजाइन किया ताकि आप लोग आगे इस टॉपिक को जो है वो तफसील से समझ सकें। बच्चों यहाँ पे देखें, व्हाट इज डायस्टोली, डायस्टोली क्या होता है, तो आप लोगों से जो है ये शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर अलग से पूछा जा सकता है। व्हाट इज कार्डियक डायस्टोली पूछ ले या फिर व्हाट इज डायस्टोली पूछ ले, तो आपने जो है यही आंसर लिखना है। यहाँ पे देखें बच्चों, वाइल आर्टरिया आर रिलैक्स, बच्चों जब आर्टरिया जो है वो रिलैक्स होते हैं एंड बीइंग फिल्ड विद ब्लड, और वो खून से भर रहे होते हैं, द वेंट्रिकल्स आर आल्सो रिलैक्स, वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स होते हैं। ठीक है, आपने इस बात को ज़हन में रखना है कि कार्डियक डायस्टोली के अंदर दोनों आर्टरिया और दोनों वेंट्रिकल्स रिलैक्स करते हैं। ठीक है, अब बच्चों ये जो रिलैक्स पीरियड है ना हार्ट चैम्बर्स का, दिल के खानों का, ये जो रिलैक्सेशन पीरियड है इसको हम डायस्टोली का नाम देते हैं। ड्यूरिंग डायस्टोली, डायस्टोली के दौरान बच्चों क्या होता है, दोनों आर्टरिया जो है वो ब्लड से भर जाते हैं। ठीक है, अब बच्चों दोनों आर्टरिया ब्लड से भर जाते हैं, इसी के साथ साथ बच्चों जो ब्लड है वो वेंट्रिकल्स के अंदर भी आ जाता है। आपकी बुक में सिर्फ इतना लिखा हुआ है बोथ आर्टरिया आर फिल्ड विद ब्लड, लेकिन आपने साथ इस पॉइंट को भी ज़हन में रखना है कि आर्टरिया के साथ साथ वेंट्रिकल्स भी जो हैं उनके अंदर भी ब्लड आ जाता है। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना है। उसके बाद बच्चों डायस्टोली को जो वक्त दरकार होता है ना, जो ये टाइम लेता है, कुल टाइम आपको पता है कि कितना था, 0.8 सेकंड्स। तो 0.8 सेकंड्स में से बच्चों जो कार्डियक डायस्टोली जो है वो 0.4 सेकंड्स लेता है। ठीक है, तो आपने इसको ज़हन में रखना है, ये कार्डियक साइकिल का सबसे लंबा फेज है। तो इन 1 कंप्लीट हार्ट बीट डायस्टोल लास्ट अबाउट 0.4 सेकंड्स, जो डायस्टोल है बच्चों वो तकरीबन 0.4 सेकंड्स तक जो है वो रहता है। क्लियर?
तो बच्चों आपने जो है वो इस पॉइंट को अच्छी तरह से याद रखना है। उसके बाद बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा बोर्ड एग्जाम्स के अंदर भी और टेस्ट के अंदर भी, कि डिफरेंस करें आर्ट्रियल सिस्टोल और वेंट्रिकुलर सिस्टोली के अंदर। ठीक है, आर्ट्रियल सिस्टोली और वेंट्रिकुलर सिस्टोली के अंदर फर्क क्या होता है। तो बच्चों मैंने आप लोगों के लिए जो है वो 4 पॉइंट्स बना दिए हैं, आप लोगों ने यही 4 पॉइंट्स जो हैं वो बोर्ड के अंदर और अपने टेस्ट के अंदर लिख देने हैं। यहाँ पे देखें बच्चों, व्हेन आर्ट्रिया आर फिल्ड विद ब्लड, बच्चों जब आर्ट्रिया जो हैं वो ब्लड से भर जाते हैं, बोथ ऑफ देम कॉन्ट्रैक्ट, तो बच्चों दोनों क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सिकुड़ते हैं। यहाँ पे देखें, जब जाहिर सी बात है जब वेना कैवा के जरिए राइट आर्टरी में ब्लड आ जाएगा तो ये कॉन्टैक्ट करेगा और यहाँ से ब्लड बच्चों किसके अंदर आ जाएगा, राइट वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। और जब बच्चों लेफ्ट आर्टरियम के अंदर ब्लड आएगा तो ये कॉन्टैक्ट करेगा और यहाँ से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। अब बच्चों इस पॉइंट के ऊपर ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व है, जिसको मिट्रल वाल्व का नाम भी देते हैं, ये ओपन होते हैं। ठीक है, और यहाँ से ब्लड का फ्लो जो है राइट आर्टरियम से राइट वेंट्रिकल में और लेफ्ट आर्टरियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखें बच्चों, जब आर्ट्रिया जो है वो ब्लड से भर जाते हैं तो दोनों कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब बच्चों जब आर्ट्रिया का जो कॉन्ट्रैक्शन है ना, इसको हम नाम देते हैं आर्ट्रियल सिस्टोली। किसका नाम देते हैं बच्चों, आर्ट्रियल सिस्टोली का नाम देते हैं। और बच्चों आर्ट्रियल सिस्टोली शुरू कौन करवाता है बच्चों, एक SA नोड, जो कि मैंने आपको पहले जब मैं आपको वीडियो दिखा रहा था वहां पे मैंने आपको बताया था कि SA नोड से जो है वो एक पैगाम आता है दोनों आर्ट्रिया को कि वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएं। अब बच्चों इसकी जो फर्दर डिटेल है SA नोड की और AV नोड की, इसको जो है वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे। अब बच्चों फिर क्या होता है, इट पासेस द ब्लड, ये खून को जो है वो आगे मुंतकिल कर देता है थ्रू ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व्स के जरिए इनटू द 2 रिलैक्स्ड वेंट्रिकल्स, 2 रिलैक्स्ड वेंट्रिकल्स के अंदर ये खून को क्या कर देता है बच्चों, आगे ट्रांसपोर्ट कर देता है। यहाँ पे देखें बच्चों, जब यहाँ से ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बच्चों, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वेंट्रिकल्स, जाहिर सी बात है बच्चों, वेंट्रिकल्स रिलैक्स करेंगे और यहाँ से बच्चों जो ब्लड है वो इन वेंट्रिकल्स के अंदर आ जाएगा। जहन में रखें, वेंट्रिकल्स के अंदर बच्चों जो ब्लड है वो कार्डियक डायस्टोली फेज में भी आया था, लेकिन बच्चों वहां पे आप ये समझें कि वेंट्रिकल जो है वो मुकम्मल तौर पर ब्लड से नहीं भरे थे। लेकिन जब बच्चों आर्ट्रिया जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ये जब मजीद अपने ब्लड को इन वेंट्रिकल्स के अंदर डालते हैं तो बच्चों वेंट्रिकल जो है फिर वो ब्लड से भर जाते हैं। फिर जब बच्चों ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो फिर ये ब्लड को आगे ट्रांसपोर्ट करते हैं। ठीक है, वो जो आर्ट्रियल सिस्टोली जो है इसको सबसे कम टाइम लगता है कार्डियक साइकिल के अंदर। द आर्ट्रियल सिस्टोली लास्ट अबाउट 0.1 सेकंड्स। तो एक इंपॉर्टेंट MCQ आपने इसको याद रखना है। बच्चों वेंट्रिकुलर सिस्टोली देखें, when ventricles are filled with blood, बच्चों जब वेंट्रिकल्स जो हैं ये खून से भर जाते हैं, both of them contract, तो दोनों वेंट्रिकल्स बच्चों सुकड़ते हैं। बच्चों अब दोनों वेंट्रिकल्स का सुकड़ना इसे हम क्या कहते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल कहते हैं। बच्चों आपको पता है कि जब ये राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बच्चों यहाँ पे जो ट्राइकस्पिड वाल्व एक बंद हो जाएगी। जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बाइकस्पिड वाल्व, जिससे मिट्रल वाल्व कहते हैं, ये भी बंद हो जाएगी। क्यों, ताकि यहाँ से जो ब्लड है बच्चों वापस दोबारा आर्ट्रिया के अंदर ना चला जाए। और कौन सी वाल्व्स ओपन होती हैं बच्चों, यहाँ पे ओपन होती हैं सेमिल्यूनर वाल्व्स। ये जो आपको नजर आ रही है पल्मोनरी सेमिल्यूनर वाल्व और एओटिक सेमिल्यूनर वाल्व, ये ओपन होती हैं। और राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड है बच्चों वो पल्मोनरी ट्रंक में, फिर पल्मोनरी आर्टरीज में और फिर लंग्स तक जाता है। इसी तरह बच्चों जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो एओटिक सेमिल्यूनर वाल्व ओपन होती है और यहाँ से जो ब्लड है बच्चों फिर वो एओटा में, और एओटा से फिर वो लंग्स के अलावा सारी बॉडी को जो है वो ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को ध्यान में रखना है। यहाँ पे देखें बच्चों, ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोली के दौरान ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व जो हैं वो क्लोज होते हैं, जबकि पल्मोनरी और एओटिक वाल्व जो हैं वो ओपन हो जाते हैं। ठीक है, तो आपने इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना है। उसके बाद बच्चों जो वेंट्रिकुलर सिस्टोली है ये 0.3 सेकंड्स तक जो है वो बाकी रहता है। तो बच्चों अगर आप इनका जो है वो सम करें, अगर जो है वो आप बुक से डायग्राम में देखें ना, यहाँ पे देखें 0.4 सेकंड्स, आर्ट्रियल सिस्टोली जो है 0.1 सेकंड और वेंट्रिकुलर सिस्टोली जो है 0.3 सेकंड्स। तो बच्चों अगर आप इसको मिलाएं तो ये कुल जो है वो 0.8 सेकंड्स बनते हैं। ठीक है, जो कि बच्चों टाइम पीरियड है एक कार्डियक साइकिल का या फिर एक हार्ट बीट का। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपने जो है, आपको हार्ट की डायग्राम मैंने बनानी जो है वो सिखा दी है। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि आप इस डायग्राम की जो है वो प्रैक्टिस करें। जब आपको हार्ट की डायग्राम बनानी आती है तो ये डायग्राम जो है ये भी आप लोगों के लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। अगर बच्चों आपसे पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर पूछ लिया जाता है तो वहां पे बच्चों अगर आप ये डायग्राम बना देते हैं तो एग्जामिनर के ऊपर बहुत अच्छा आपका इंप्रेशन जाता है और आपको बहुत अच्छे मार्क्स जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर मिल सकते हैं। ठीक है, बहुत आसान है। जब आपको दिल की बुनियादी डायग्राम बनानी आती है तो ये डायग्राम भी आप लोगों के लिए कोई भी मुश्किल नहीं होगा। बस यहाँ पे बच्चों आपने एरोस का ध्यान रखना है। ठीक है, यहाँ पे आपने किसका ध्यान रखना है, एरोस का। जैसे यहाँ पे देखें डायस्टोल के अंदर बच्चों एरोस जो है किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ब्लड फ्लो को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि आर्ट्रिया के अंदर भी ब्लड आ रहा है, वेंट्रिकल्स के अंदर भी आ रहा है। जबकि आर्ट्रियल सिस्टोली के अंदर देखें सिर्फ ये रिप्रेजेंट किया जा रहा है कि जो ब्लड है वो आर्ट्रिया से वेंट्रिकल्स के अंदर आ रहा है। और यहाँ पे देखें वेंट्रिकुलर सिस्टोली से रिप्रेजेंट किया जा रहा है कि जो ब्लड है वो वेंट्रिकल से आगे बच्चों पल्मोनरी ट्रंक और एओर्टा के अंदर जो है वो जा रहा है। ठीक है, तो आपने इसको जो है वो लाजमी प्रैक्टिस करनी है। 2-3 मरतबा प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से ये बनानी आ जाएगी।
इसके बाद स्टूडेंट्स हमारा जो है वो एक छोटा सा टॉपिक है साउंड्स ऑफ अ हार्ट बीट। बच्चों दिल की धड़कन के नतीजा में जो साउंड्स पैदा होती हैं, हम उन साउंड्स को बच्चों स्टेथोस्कोप की मदद से सुनते हैं। स्टेथोस्कोप आपने देखा होगा बच्चों, ये डॉक्टर्स जो हैं जिसको कान में लगाते हैं और फिर आपके चेस्ट में रखते हैं बच्चों, वहां से जो है फिर वो आवाजें सुनते हैं, उसे हम कहते हैं स्टेथोस्कोप। तो बच्चों स्टेथोस्कोप की मदद से हम अलग अलग जो है वो साउंड्स को सुन सकते हैं हार्ट बीट की। अब बच्चों जो हार्ट बीट की नॉर्मल साउंड है उस साउंड को हम कहते हैं लब डब साउंड। क्या कहते हैं बच्चों? लब डब साउंड। अब बच्चों ये जो लब डब साउंड है किस तरह से प्रोड्यूस होती है, ये बोर्ड के अंदर जो है वो एमसीक्यूज के हवाले से भी पूछता है और शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से भी पूछता है। यहाँ पे देखें बच्चों, वो लिखता है लब डब कैन बी हर्ड विद द हेल्प ऑफ अ स्टेथोस्कोप। एक स्टेथोस्कोप की मदद से हम लब डब साउंड जो है उसको सुन सकते हैं। अब बच्चों लब साउंड की प्रोडक्शन कैसे होती है और डब साउंड की प्रोडक्शन कैसे होती है, आपने इस चीज को समझना है। अब बच्चों यहाँ पे देखें, व्हेन बोथ वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट, बच्चों जब दोनों वेंट्रिकल्स जो हैं वो सुकड़ते हैं साइमल्टेनियसली। साइमल्टेनियसली का मतलब होता है इकट्ठे। जब दोनों वेंट्रिकल्स बच्चों इकट्ठे सुकड़ते हैं टू पंप द ब्लड टू पल्मोनरी आर्टरीज एंड एओर्टा, ताकि वो खून को पल्मोनरी आर्टरीज और एओर्टा के अंदर भेज सकें। देखिए बच्चों, जब ये दोनों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ से ब्लड जो है वो पल्मोनरी आर्टरी के अंदर चला जाएगा और यहाँ से एओर्टा के अंदर चला जाएगा। अब इन दोनों के कॉन्ट्रैक्शन के नतीजा में बच्चों होगा क्या, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ट्राइकस्पिड वाल्व बंद हो जाएगी और जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो मिट्रल वाल्व या फिर बाइकस्पिड वाल्व जो है ये बंद हो जाएगी। अब बच्चों दोनों चूंकि इकट्ठे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व जो है बच्चों ये भी इकट्ठी ही बंद होती हैं। जब बच्चों ये इकट्ठी बंद होती है ना तो इसके नतीजा में लब साउंड की प्रोडक्शन होती है। किस साउंड की प्रोडक्शन होती है स्टूडेंट्स? लब साउंड की। यहाँ पे देखें, द ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व जो है बच्चों ये क्लोज होते हैं और कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है? लब साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, उसके बाद बच्चों यहाँ पे देखें, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है खत्म हो जाता है तो बच्चों अब जब ब्लड ने वेंट्रिकल्स के अंदर आना है, ठीक है, तो बच्चों अब क्या होता है, जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करते हैं और ब्लड इनके अंदर भर रहा होता है तो इस पॉइंट के ऊपर बच्चों ये जो सेमिल्यूनर वाल्व्स हैं ये बंद हो जाते हैं। क्यों? ताकि जो ब्लड है वो पल्मोनरी आर्टरी से राइट वेंट्रिकल के अंदर और एओर्टा से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जो है वो दोबारा ना आ जाए। तो जब दोनों वेंट्रिकल्स बच्चों रिलैक्स करते हैं तो ये जो सेमिल्यूनर वाल्व्स है ना ये क्लोज हो जाती हैं। तो बच्चों इन सेमिल्यूनर वाल्व्स के क्लोज होने से कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है? डब साउंड प्रोड्यूस होती है। तो आपने इस पॉइंट को जो है वो भी जहन में रखना है। ठीक है, यहाँ पे देखें बच्चों, सिमिलरली इसी तरह से व्हेन वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड्स, जब वेंट्रिकल्स की जो वेंट्रिकुलर सिस्टोली जो है वो एंड्स वो खत्म हो जाती है, बोथ वेंट्रिकल्स रिलैक्स, दोनों वेंट्रिकल्स जो है वो रिलैक्स करते हैं साइमल्टेनियसली इकट्ठे। द पल्मोनरी एंड एओटिक सेमिल्यूनर वाल्व्स क्लोज, तो पल्मोनरी और एओटिक सेमिल्यूनर वाल्व जो है ये बंद होती हैं और डब साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपने इसको बहुत अच्छी तरह से याद रखना है कि लब साउंड की प्रोडक्शन कब होती है? जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज होते हैं, और जब सेमिल्यूनर वाल्व क्लोज होते हैं तो तब डब साउंड की प्रोडक्शन होती है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, आपने इसको अच्छी तरह से याद रखने हैं। इसके बाद बच्चों यहाँ पे एक अलग से शॉर्ट क्वेश्चन आपसे आ सकता है कि व्हाट इज हार्ट मर्मर? हार्ट मर्मर क्या है? तो बच्चों सबसे पहले आप इसकी डेफिनेशन देखें, द टर्बुलेंट ब्लड फ्लो कैन बी हर्ड एज हार्ट मर्मर। बच्चों फ्लो जो है ना, जो फ्लूइड जो है वो फ्लो करता है, वो फ्लो दो तरह का होता है बच्चों। एक को हम कहते हैं स्ट्रीमलाइन फ्लो या लैमिनर फ्लो। बच्चों उसमें होता क्या है कि जो फ्लूइड है वो बड़े ही स्मूथली और बड़े ही जो है वो बेहतर अंदाज से जो है वो मूव कर रहा होता है। जबकि बच्चों जो टर्बुलेंट फ्लो है ना, इसमें क्या होता है, आपने फिजिक्स के अंदर पढ़ा होगा, टर्बुलेंट फ्लो के अंदर बच्चों जो फ्लूइड के अंदर ये जो स्ट्रीम लाइंस हैं बच्चों, ठीक है, देखिए लैमिनर फ्लो के अंदर जो है ये बिल्कुल स्मूथ होती हैं, जबकि टर्बुलेंट फ्लो के अंदर बच्चों क्या होता है, एक दूसरे को जो है वो क्रॉस कर रही होती है। ठीक है, फ्लूइड की जो है वो बेतरतीब जो मूवमेंट होती है ना, असल में उसको हम टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं। तो बच्चों दिल के अंदर जो खून की बेतरतीब जो फ्लो है इसको हम टर्बुलेंट ब्लड फ्लो का नाम देते हैं। तो बच्चों जब ये दिल के अंदर ये खून की बेतरतीब सा जो फ्लो होता है, इसके नतीजा में बच्चों जो आवाजें पैदा होती हैं ना, उनको हम हार्ट मर्मर का नाम देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखें वो यही लिखता है, वो कहता है जब दिल के अंदर खून की बेतरतीब जो है वो बहाव हो तो उसको हार्ट मर्मर की शक्ल में सुना जा सकता है। अब बच्चों एक मर्मर साउंड जो हैं वो एक लाइक अ हिस, मर्मर साउंड्स लाइक अ हिस। अब बच्चों हिस क्या होती है बच्चों? ये एस की तरह की एक साउंड होती है जिसको जो है मैं आपको आगे जो है वो सुनाता भी हूं कि जो हिस साउंड है या फिर हर्ट मर्मर साउंड है किस तरह से होती है। ठीक है, अब इसकी वजह क्या बनती है, आखिर ये प्रोड्यूस क्यों होती हैं? ठीक है, इफ द वाल्व्स आर नॉट क्लोजिंग फुली, अगर बच्चों जो वाल्व्स हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद नहीं होते। बच्चों मुकम्मल तौर पर बंद ना होने से मुराद क्या है, अगर मैं आपको जो है वो डायग्राम से समझाऊं बच्चों, यहाँ पे आप देखें, अब देखें यहाँ पे होता क्या है, जब वेंट्रिकल्स ने बच्चों कॉन्ट्रैक्ट करना है, जब वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्ट करना है तो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व दोनों ने बंद हो जाना है। ठीक है, और ब्लड ने जो है बच्चों
इन सेमिल्यूनर वाल्व्स के जरिए आगे फ्लो करना है। लेकिन बच्चों अगर क्या हो, अगर वेंट्रिकल्स बच्चों कॉन्ट्रैक्ट करें तो ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व है बच्चों, ये सही तरह से बंद ना हो तो होगा क्या बच्चों, यहां से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो दोबारा से इसके अंदर चला जाएगा राइट आर्टरियम में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से बच्चों जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो दोबारा से लेफ्ट आर्टरियम के अंदर चला जाएगा। तो यहाँ पे देखें बच्चों, जो खून है उसका जो है फ्लो है वो खराब हो गया, और ये जो खराब फ्लो है इसको हम टर्बुलेंट फ्लो का नाम देते हैं। और इस टर्बुलेंट फ्लो के नतीजा में बच्चों जो हिस लाइक साउंड्स प्रोड्यूस होती है ना, इनको हम हार्ट मर्मर कहते हैं। ठीक है, तो आपने इसको जो है वो कॉज को जहन में रखना है कि हार्ट मर्मर आखिर प्रोड्यूस क्यों होती हैं। अगर वाल्व जो है बच्चों वो मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद ना हो, और इफ दे ओपन नैरोली, या वो बच्चों अगर जो है वो बहुत तंग या बहुत थोड़ी सी भी जो है वो खुली रह जाएं, तो टर्बुलेंस इज क्रिएटेड, जो खून का बहाव है बच्चों उसमें एक बेतरतीबी जो है वो आ जाती है विद इन द हार्ट, दिल के अंदर। ठीक है, अब जो इसके ट्रीटमेंट की हेडिंग देके आप लिखेंगे, साइड बॉक्स के अंदर लिखा हुआ है मोस्ट केसेस ऑफ द हार्ट मर्मर्स आर नॉट सीरियस। बच्चों हार्ट मर्मर्स के ज्यादातर केसेस जो हैं वो सीरियस नहीं होते, एंड दोज दैट प्रूव सीरियस, और वो जो कि सीरियस हो सकते हैं, कैन बी करेक्टेड, उनको ठीक किया जाता है बाय रिप्लेसिंग द डैमेज्ड वाल्व्स। बच्चों वो वाल्व जो कि सही तरह से बंद नहीं होते, या फिर जो कुछ खुले रहते हैं बच्चों, उन वाल्व्स को हम रिप्लेस कर देते हैं, तब्दील कर देते हैं। किसके साथ? आर्टिफिशियल वंस, मसनूई वाल्व्स के साथ, और विद वाल्व्स टेकन फ्रॉम एन ऑर्गन डोनर, या फिर बच्चों किसी ऐसे बंदे के वाल्व्स के साथ जिसकी डेथ हो गई है, और हमने उसकी डेथ के बाद उसके दिल से जो है वो वाल्व्स निकाल लिए हैं, और उन वाल्व्स को निकाल कर एक पेशेंट जिसमें बच्चों ये हार्ट मर्मर की कंप्लेन है और वो सीरियस कंप्लेन है और वो आगे शदीद कॉम्प्लिकेशंस की तरफ जा सकता है, तो बच्चों हम उसको जो है वो वाल्व जो है बच्चों उसको डोनेट कर देंगे। ठीक है, तो ये आपको जो है लेक्चर बहुत ही अच्छी तरह से समझ आ गया होगा इंशाल्लाह। स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जो है वो हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज।